हमारे चैनल में स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जो कि 5 इंची ग्राइंडर है, एंगल ग्राइंडर, जो कि आप देख सकते हैं 125 mm में है, जो कि ये हमें पड़ा है दोस्तों लगभग 2000 के आसपास। और ये यूजर मैनुअल गाइड है। ये हमने ब्लेड अलग से ख़रीदा है 6 इंची का, और ये यही ग्राइंडर है। उसके साथ में ये मिला है दोस्तों, ये कवर है इसका, ये हैंडल है, और ये इसका मोटर है दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं। ये है कुछ इस टाइप का। और दोस्तों इसका 1200 वाट है, आप देख सकते हैं।